आप जानकर हैरान हो जाओगे कि भारत में एक ऐसी भी जगह मौजूद है जहां दुनिया की सबसे अजीब घटनाएं होती हैं। जतिंगा भारत के असम में एक छोटा सा गांव है जो अपने आप में ही कई रहस्य छुपाए हुए हैं। इस जगह की सबसे डरावनी और अजीबोगरीब बात यह है कि यहाँ हर साल सितंबर से नवंबर के बीच बहुत सारे पक्षियों का झुंड आता है और आत्महत्या करता है। जहाँ पक्षी दूर दूर से अपने आप आते हैं और यहाँ आकर अपने आप आत्महत्या करते हैं। ये अजीब घटना पूरी दुनिया में कहीं और नहीं होती। चौंकाने वाली बात है कि ये सब रात को होता है, जिससे यहाँ के पक्षियों के साथ साथ दूसरी जगह के भी पक्षी यहाँ अपने आप आते हैं और घरों और पेड़ों से जानबूझकर टकराकर खुद को मार देते हैं। आज तक भी इस डरावनी घटना का कारण कोई नहीं जानता, लेकिन बहुत लोग ये मानते हैं कि गांव में बुरी आत्माएं हैं जिनकी वजह से ये अजीब घटना होती है।